हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको कैटिन प्लस टैबलेट के बारे में जानकारी देंगे। दोस्तों, कैटिन प्लस टैबलेट इन स्विफ्ट फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा बनाया जाती है। यह एक स्ट्रिप में 10 टैबलेट आती है। इसकी कीमत 24 रुपये है। यह एक जेनरिक मेडिसिन है। जेनरिक मेडिसिन होने के कारण यह आपको मार्केट में 20 से 50% डिस्काउंट में आसानी से मिल जाएगा। दोस्तों, कैटिन प्लस टैबलेट में 3 दवाइयों का संयोजन है, जैसे सिट्रिजिन, पारासीटामोल और एसिटामिनोफेन, जो सामान्य ठंड के लक्षणों से छुटकारा दिलाता है। सिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक है जो चलने वाली नाक, पानी की आंखों और छींकने जैसी एलर्जी के लक्षणों से छुटकारा पाने के लिए हिस्टामिन को अवरुद्ध करता है। पारासीटामोल एसिटामिनोफेन एक एनाल्जेसिक यानी दर्द राहत और एंटीपायरेटिक बुखार रिड्यूसर है। यह मस्तिष्क में कुछ रासायनिक दूतों की रिहाई को अवरुद्ध करता है जो दर्द और बुखार के लिए जिम्मेदार हैं। स्यूडोवेट्रिन एक डिकॉन्गेस्टेंट है जो नाक में भीड़ या भरवा से राहत प्रदान करने वाले छोटे रक्तवाहिकों को संकुचित करता है। कुल मिलाकर कैटिन प्लस टैबलेट सर्दी, खांसी, बुखार, हरारत, हाथ पैर में दर्द में काम करती है। आइए अब जान लेते हैं कैटिन प्लस टैबलेट को किस प्रकार यूज करना चाहिए। इसे एडल्ट्स को एक गोली दिन में 3 बार और बच्चों को आधी गोली दिन में 3 बार या डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेना चाहिए। इस टैबलेट को भोजन के बाद पूरी निगलनी चाहिए। इसे चबाकर या क्रश करके नहीं खाना चाहिए। कैटिन प्लस टैबलेट के वैसे विशेष कोई साइड इफेक्ट नहीं है, पर जो साइड इफेक्ट्स हैं या जो साइड इफेक्ट हो सकते हैं वो इस प्रकार हैं। इसको लेने से जी मचल सकता है, उल्टी आ सकता है, पेट में जलन, मुंह में सूखापन, थकान, चक्कर आना, नींद, एलर्जी की प्रतिक्रिया, घबराहट, अनिद्रा, बेचैनी, सिर दर्द आदि हो सकता है। दोस्तों, और कोई जानकारी चाहिए हो तो वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स है, वहाँ कमेंट्स करें। हम आपके कमेंट्स का जवाब जरूर देंगे। आज की वीडियो में इतना ही। जाने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में दिए गए बेल आइकॉन को टैप करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।